आप भी ये सोचते हैं हिकअप यानी हिचकी किसी की याद आने से आती है, तो मैं आपको बता दूं हिचकी हमारे पेट के ऊपर से डायफ्राम के अब नॉर्मल बिहेवियर करने के कारण होता है। ग्लोटिस मसल्स, लंग्स और डायफ्राम एक तालमेल में काम करते हैं, जिसमें जब हम कभी कभी ज़्यादा खाना खा लेते हैं या जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, ज़्यादा कार्बोनेटेड ड्रिंक्स का यूज करते हैं, तो हमारा स्टमक फूल जाता है, जिससे डायफ्राम सही तरीके से फंक्शन नहीं कर पाता। डायफ्राम के सही फंक्शन नहीं करने के कारण ग्लोटिस जो मसल्स होती हैं वो भी जल्दी जल्दी खुलती और बंद होती है, जिससे सही तरीके से ऑक्सीजन इनहेल नहीं हो पाती और एक साउंड प्रोड्यूस होता है जिसे हम हिकअप यानी हिचकी कहते हैं।